हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल साਰਿਆਂ ਨੂੰ। आज हम बना रहे हैं आम रस। जैसा कि आपको पता है आम का सीज़न आ ही चुका है, तो आज हम मैंगो की स्पेशल रेसिपी बनाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमने 3 आम ले लिए हैं, उसे अच्छे तरीके से धो लिया है। उसके बाद हम इसे अच्छे तरीके से छील लेंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल माय किचन किरण को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और हमारी बाकी की वीडियोज़ भी ज़रूर देखिए। अभी हम इसके पतले पतले स्लाइस कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसके पतले पतले स्लाइस कर लिए हैं। तो चलिए अभी हम इसे अपने जार के अंदर डालते हैं और इसे अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेते हैं। अभी हम इसके अंदर चीनी भी डालेंगे। चीनी आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे आधा कप चीनी का इस्तेमाल किया है। अगर आपके आम ज़्यादा मीठे हैं तो आप चीनी कम डालिए। आपको भी हमारी वीडियो सबसे पहले देखनी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और अगर आपको भी कोई रेसिपी की वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। अभी हमने अपनी सारी सामग्री अपने जार के अंदर डाल ली है, तो चलिए अभी हम इसे ब्लेंड करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये कुछ ज़्यादा ही थिक है, इसके कारण ये ब्लेंड नहीं हो पा रहा है। तो अभी हम इसके अंदर थोड़ा सा दूध डालेंगे, जिसके कारण ये अच्छे तरीके से ब्लेंड हो जाए। दूध आपने थोड़ा ही डालना है, ज़्यादा डालेंगे तो आपका मैंगो शेक ही बन जाएगा, आम रस नहीं। ये देखिए अभी ये अच्छे तरीके से ब्लेंड हो रहा है। गर्मियों में आम रस तो सबको बनाना चाहिए क्योंकि ये बनाने में भी बहुत ही ज़्यादा आसान होता है और इसे आप बाद में भी स्टोर कर सकते हैं। बाद में आप इसे पूरी के साथ या रोटी के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए अभी हम इसे सर्व करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा बना है। ये देखिए बहुत ही आसानी से आपको आम रस की रेसिपी आज हमने बताई है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। बाकी की वीडियोस आप हमारे प्लेलिस्ट में देख लीजिए।